लेकिन अगर ये पत्तियां भी होंगी ये बंद होगी नीचे से, और उसके ऊपर उभरी हुई पत्तियां होंगी सिर्फ, जैसे ये होगा तेरा ये एक ऐसे पत्ती उभर रही है बाहर, पीछे भी क्या है ये बंद है। इस प्रकार का सिस्टम जाओ तो क्या कहलाता है तुम्हारा रोटरी सिस्टम। अब इसमें स्टार्टिंग से लेकर चलो तुम एक बार में कंप्लीट। यू है तुम्हारा रेडिएटर। रेडिएटर के अंदर तुम्हारी होती है कॉइल, ठीक है। कॉइल किसे बोलते हैं? कॉइल एक वर्ड है जो अलग अलग जगह यूज कर सकते हो तुम। जहां पर कोई भी चीज लपेटे मार के छोड़ी जाए वो क्या कहलाएगी तुम्हारी कॉइल। इसी प्रकार जो तुम्हारा सस्पेंशन प्रणाली में स्प्रिंग देखा है मोटरसाइकिल में, ऐसा ही होता है, उसको क्या बोलते हैं कॉइल स्प्रिंग। तो कॉइल एक प्रणाली का नाम है, वो जरूरी है कि भाई अब जी कॉइल में सिर्फ लाइट के लिए यूज करूंगा, सामान्य किस में यूज करते हो तुम उसको? इलेक्ट्रिक पावर वाले चीजों में भैया कॉइल बना रखी है उन्होंने, यह भी कॉइल है और इसके अंदर भी क्या होगा कॉइल होगी। उस कॉइलों से क्या होगा गर्म पानी बहता रहेगा, उस गर्म पानी के कारण यह कॉइल गर्म होगी, ठीक है। इसके ऊपर फिंस पत्तियां लग रही है तुम्हारी, गर्मी कहाँ गई फिंस में, फिंस के साथ क्या जुड़ाव था हवा का। यो तुम्हारा रेडिएटर फैन है तुम्हारा, ये फैन क्या करेगा हवा को अपनी तरफ खींचेगा, खींचेगा तो हवा कहां से आएगी रेडिएटर की फिंस से होते हुए, ठीक है। तो जब ये दबाव के साथ इसके अंदर से हवा गुजरेगी तो क्या होगा वो पत्तियां क्या हो जाएंगी ठंडी, ठंडी होने से क्या होगा या कॉइल ठंडी, ठीक है, और कॉइल के ठंडे होने से उसके अंदर भरा पानी ठंडा। तो अब यहां से देखो सबसे पहले रेडिएटर, इसके ऊपर लगी होती है कैप भाई, इसको क्या बोलते हैं रेडिएटर कैप। रेडिएटर कैप के दो पार्ट होते हैं मेनली,